nation first. Always a pleasure to come to this beautiful city. I have come here again and again and again, and every time I have found a fresh pleasure. And I must say that every time I've done Ganga Aarti, every time. And it is such a great spiritual and happy feeling going through this beautiful city. And as I said, I have written there what I understood of Kashi Manthan, which is the citizen initiative, over and above the studies that you people do. What you see on the screen is a young Indian boy. Boy, girl, doesn't matter. It's you, it's me. This is what I was when I was 9 years old. And in 1961, a Sainik school came up in the same town as I lived in, a small Punjab town. And my father put me into that Sainik school, not because he wanted me to join military, but he wanted me to have good education. And I must tell you, when I joined the school, I saw military officers who were the principal and headmaster and the registrar and doing some other duties. And I was so impressed, not with their uniform, but their bearing, the way they conducted themselves, the discipline. And mind you, at a young age of 9, I was in uniform. And I have been in uniform ever since, till date. And that uniform signifies discipline, patriotism, nationalism, and the courage and strength that comes with it. And subsequently, I saw the 1965 war. I saw military aeroplanes flying on top of us. And I thought it was not just the military that I wanted to join, but I wanted to join the Air Force. And if God willing, to become a fighter pilot one day. And you won't believe it, got selected into National Defense Academy, where they polish you, kick you, and make a man out of that boy. And then at age of 16 and a half, first time I flew a fighter, a plane alone. And at 20, I was an officer in the Indian Air Force, a fighter pilot, flying a fighter aircraft, which is having bombs, guns, rockets under it, alone. So that is what you see, is the aspirations in the eyes of that picture. That is the aspirations each one of you have. Nearly 40,000 students, I'm told, in Banaras Hindu University, one of the top universities of the world, with perhaps the largest residential accommodation anywhere in the world. And this aspiration that each one of you one day will be doing things much, much more and better than I did. Became a fighter pilot, a test pilot, etc., etc. Became the only air marshal in the world to have ejected from a fighter aircraft at the age of 59 years old. A Mirage 2000 was in the first formation which brought the Mirage 2000s from France to India. All this, how the country helped me, this Air Force helped me, and hard work and whatever, whatever. And I must tell you, it's not just the nation first caps that you all are wearing. The car number, my car number is 15th August 1947. 15th August 1947 is my car number. How many people would want to go to a registration office and say, this is the number I want, and not 777 or 11111? This is the spirit with it. The day I retired, I pumped in a large jump on my personal money, 10, 15 lakhs to make lots of products. Just one of them is this cap that you're wearing. All not to sell, just to give away as freeze. So I think I have motivated you enough. Now let us come to the main business of the day, and that is the subject, Strategic Aerospace Realities, Indian Region, and under three heads. You know, at 3:30, 4 o'clock, it's such a boring subject to be talking about strategy. It's the best way to put people to sleep, but meri koshish ye hogi
कि हम इसको एक छोटी सी स्टोरी बनाएंगे और इस स्टोरी को हम सुनेंगे. और मेरी रिक्वेस्ट है आप सबको कि इसको कॉम्प्लिकेट मत करना अपने दिमाग को. लूज इन योर ब्रेन, enjoy and understand whatever you can understand. Thereafter, we will have a question-answer session and where we will clarify things. Some of the things may be a little heavy for you. So we'll talk about the regional dynamics. We'll talk of Balakot strike. And we will talk of what is the IF state today and what is the doctrinal shift that has gone in the last few years. Pakistan-USA relations, on-off. You know, when we became independent, Americans wanted to make friends with India. They did not want to make friends with anybody else because India was a big country, democratic, there was a charm of the first prime minister, etc., etc. But they wanted us or them, either Russia or us. But we chose, for various reasons, non-alignment, and therefore, non-alignment kar liya humne. Humne kaha hum kisi ke saath judenge nahi, kisi military grouping mein nahi aayenge. Magar दोस्त हम सबके साथ बनना चाहते हैं, मगर वो नहीं हो पाया. पाकिस्तान की तरफ चले गए अमेरिकन्स. तो अमेरिकन्स ने इनिशियली पाकिस्तान का फ़ायदा उठाया चाइना के साथ दोस्ती करने के लिए. क्यों दोस्ती करने के लिए? क्योंकि रशिया के साथ उनका वो चल रहा था, तो इसलिए उन्होंने उधर दोस्ती की. मगर उसके बाद पाकिस्तान को पैसा भी देते रहे, मगर पाकिस्तान ने उनको किसी तरह का हेल्प नहीं किया. एंड विद द रिज़ल्ट फिर न्यूक्लियर टेस्ट आए. उसके पहले पाकिस्तान को उन्होंने खूब यूज़ किया रशियंस के अगेंस्ट में अफगानिस्तान के अंदर, और उन्होंने वहाँ प्रमोट किया मुजाहिदीन्स को ऑपरेशन साइक्लोन के साथ. पर न्यूक्लियर बॉम्ब के बाद प्रेसलर अमेंडमेंट आई, पाकिस्तान के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लग गई. उसके बाद सितंबर 11 अटैक्स आए, सारा सिनेरियो बदल गया. वॉर ऑन टेरर बिकेम द मेन इशू, मगर ओसामा बिन लादेन पाकिस्तान में बैठे थे, मिलिट्री के पास बैठे थे, 5 किलोमीटर दूर थी एकेडमी जहाँ पे वो रह रहे थे. और फिर ऑपरेशन नेपच्यून हुआ, अहमदाबाद से उसको निकाला गया. और आज भी अमेरिका के पास कोई चॉइस नहीं है. दे हैव टू हैव, बिकॉज जो स्ट्रेटजिकली लोकेशन जो है पाकिस्तान का, ऐसी जगह है कि अमेरिका को, सारी दुनिया को उनकी ज़रूरत है. बिकॉज अफगानिस्तान में प्रॉब्लम है, मिडल ईस्ट में प्रॉब्लम चल रही है, सेंट्रल एशिया में प्रॉब्लम चल रही है. तो अमेरिका के साथ दोस्ती नहीं हो पाई, तो इंडिया ने रशिया को बियर हग कर दिया. चॉइस नहीं थी हमारे पास, स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप बट सॉलिड पार्टनरशिप. आई मस्ट टेल यू, मैं कोई प्रो रशिया प्रो अमेरिकन लॉबी का नहीं हूँ, मगर ये बहुत सॉलिड थी. इसमें डिफेंस, न्यूक्लियर, स्पेस, तीन बहुत सॉलिड चीज़ें थी जिसके साथ हमारी उनके साथ रही. उन्होंने हर जगह हमको सपोर्ट किया. यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में उन्होंने हमारे को सपोर्ट किया. आज 68% जो हमारा मिलिट्री का हार्डवेयर है अभी भी रशिया से, उसके पहले तो 75-80% हार्डवेयर हमारा रशिया से था. मगर इन अभी मैं बताऊं, रशिया का जो फ्लैग है ना, उसके क्रेस्ट में दो ईगल्स हैं, दूसरी तरफ एक इधर को फेस कर रही है, एक उधर को. हमेशा के लिए रशियंस हैव बीन कंफ्यूज कि हम एशियन कंट्री हैं या यूरोपियन कंट्री है. वो हमेशा यूरोपियन कंट्री बनना चाहते थे, इसीलिए उनकी सब सुंदर शहर मॉस्को, सेंट पीटर्सबर्ग और कीव जो अब यूक्रेन में है, वो सिर्फ यूरोप में थे. मगर सारा मिनरल और सब कुछ उनका उधर से आ रहा है, दूसरी तरफ से वो आ रहा है एशिया से. वो कंफ्यूज थे, मगर यूक्रेन के बाद अमेरिका ने उनको ऐसे ही मारा, तो वो रशिया गॉट फोर्स टू गो टूवर्ड्स चाइना. मगर अभी भी हमारे रशियन दोस्त हैं. मैं 4.5 साल रशिया में रहा और वो हमको मिलते हैं, वो कहते हैं किसी ना किसी तरह हम अभी भी अमेरिका के साथ दोस्ती करना चाह रहे हैं, मगर वो हमारे को मौका नहीं दे रहे. आप समझ रहे हैं, दिस इज द एक्चुअल रियलिटी. सो इंडिया इज लीनिंग टूवर्ड्स यूएस नाउ इन द लास्ट 15 ईयर्स, बट वी वॉन्ट टू मेंटेन अ बैलेंस्ड रिलेशनशिप. हमारे को कोई चॉइस नहीं है. अगर उधर से आर्म्स ले रहे हैं, तो हम रशिया से भी वापस आर्म्स खूब ले रहे हैं. इंडो यूएस डायनेमिक्स, आजकल सब हाउडी मोदी एंड ऑल दैट, वो ठीक है, मगर एक्चुअल डायनेमिक्स जो है कि लास्ट 2 डिकेड्स के अंदर
America has realized that India is an important nation because China is a very big, powerful country and in Asia Pacific there is a lot of action. India and China's population is more than 1/4 of the world's population. So we are a very significant area and therefore America wants India more than India wants America. But there are complications. And those complications are not going to be easy. बहुत चीजों में इन्होंने हमको support कर दिया है. State of the art आपको hardware दिया है जहाजों का और air force ने सबसे ज़्यादा उसमें benefit किया है. सब agreements वगैरह air force ने ही main benefit किया है. मगर long term याद रखना है कि America के लिए America first और India के लिए भी होना चाहिए India first. ये याद रखना है क्योंकि वो कभी भी उनका अगर इंटरेस्ट नहीं रहेगा तो मुश्किल होगा. देखिए चाइना 23 बाउंड्री डिस्प्यूट्स विद 14 कंट्रीज और हर जगह उन्होंने चाइना ने क्या यूनिलैटरलिज्म अपनी मर्जी हर जगह चाइना ने अपनी मर्जी चलाई है. और दूसरी बात हमारे साथ मेन इश्यू अक्साई चिन और अरुणाचल में अक्साई चिन में उन्होंने जो लेना था ले लिया सिर्फ अरुणाचल में उनका अब इंटरेस्ट है मगर चारों तरफ से ये स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पता नहीं कुछ लोगों ने आप में से पढ़ा होगा स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स एक यूएस कंसल्टिंग फर्म थी एलन हैमिल्टन उन्होंने ये निकाली थी थ्योरी 2003-2004 में कि चाइना इंडियन ओशन में जगह जगह इन्वेस्टमेंट कर रहा है अपना पैसा लगा के जहाँ जहाँ गरीब देश हैं तो उन्होंने कहाँ कहाँ किया उन्होंने पाकिस्तान में वो आप जानते हो कि कॉरिडोर बना रहे हैं CPEC का फिर उसके बाद श्रीलंका में उन्होंने एक पोर्ट बना लिया 99 इयर्स की लीज ले ली है बांग्लादेश में चित्तागोंग सनोडिया में उन्होंने बना दिया सुदान में पोर्ट बनाया सोमालिया में बनाया जिबती में तो उन्होंने एक पूरा मिलिट्री स्टेशन बना दिया और म्यांमार में कोको आइलैंड जो हमारे अंडमान से सिर्फ 18 किलोमीटर दूर है वहाँ पे एक लिसनिंग पोस्ट रेडार के साथ लगा दी चारों तरफ से वो हमारे को घेरने की कोशिश कर रहे हैं हम भी बहुत कुछ कर रहे हैं वो मैं अभी नहीं बताऊँगा बाद में अगर कोई सवाल पूछेगा कि हाँ हमने भी जगह जगह के साथ दोस्तियाँ बनानी शुरू कर दी हैं कुछ देर से कर रहे हैं और उम्मीद है कि एक ना एक दिन थिंग्स विल नॉट बी सो बैड पाकिस्तान चाइना मैं तो समझता हूं कि एक दिन ऐसी सिचुएशन आने वाली है कि पाकिस्तान विल बी लाइक TAR जैसे तिब्बत ऑटोनोमस रीजन है पाकिस्तान तो तकरीबन चाइना का वैसे हिस्सेदार बन रहा है देखिए 1963 में उन्होंने कुछ टेरिटरी सीड कर दिया कश्मीर में दे गेव इट टू यू नो चाइना उसके बाद कैन यू इमेजिन पाकिस्तान इज सपोर्टिंग सिंजियांग में वो मुस्लिम्स को इतना तकलीफ दे रहे हैं चाइनीज वहाँ पे कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं उनकी रिलीजन खराब करने की कोशिश कर रहे हैं पाकिस्तान चुप है तो हर चीज में चाइना हैज बिकम पाकिस्तान मेन आर्म सप्लायर उनकी न्यूक्लियर उन्होंने किया उनकी फैक्ट्री उन्होंने लगाई उनकी फाइटर जहाज वो बना रहे हैं सारा कुछ चाइना कर रहा है उनके साथ और फॉर पाकिस्तान चाइना इज अ लो कॉस्ट हाई वैल्यू डेटरेंट अगेंस्ट इंडिया पाकिस्तान को तो सिर्फ इंडिया से बचने के लिए चाइना के साथ दोस्ती है उनका और कोई उनके साथ वो ताल्लुक नहीं है कि उनको पता है कि पाकिस्तान अकेला मैनेज नहीं कर पाएगा जो जो लोगों ने ज़्यादा CPEC के बारे नहीं जानते चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर 46 बिलियन ऑलरेडी इन्वेस्टेड 62 बिलियन पे जाना है डॉलर्स बिलियन डॉलर्स और ये उन्होंने सड़कें रेलवे लाइन न्यूक्लियर प्लांट्स डैम्स एनर्जी प्लेसेस ऑयल फैक्ट एवरीथिंग रिफाइनरीज सब ये बना रहे उस पैकेज में मगर वो सारी डेट ग्रांट नहीं है और उस डेट के ऊपर 6.23% का इंटरेस्ट है और इंटरेस्ट का अमाउंट इतना ज़्यादा होता जा रहा है कि IMF तो छोड़ो ये चाइना अकेला ही का इंटरेस्ट देने में पाकिस्तान को मुश्किल हो रही है
और मुश्किल होने वाली है आने वाले टाइम में. और चाइनीज आर्मी आ गई है उनके प्रोजेक्ट्स को डिफेंड करने के लिए. 10,000 चाइनीज आर ऑलरेडी इनसाइड. एंड ऑफ कोर्स पाकिस्तान आर्मी ने एडिशनल डिविजन्स बना दी हैं जस्ट टू सेफगार्ड दीज. ये लंबा सब्जेक्ट है, इसके ऊपर अकेले ही एक पूरा टॉक किया जा सकता है, मगर हम आगे चलेंगे. तो पाकिस्तान चाइना मिलिट्री टाइज में पाकिस्तान की टैंक फैक्ट्री किसने बनाई? चाइनीज ने. पाकिस्तान की एयरक्राफ्ट फैक्ट्री किसने बनाई? चाइनीज ने. उसका 75% टैंक्स पाकिस्तान की कहाँ से आए? चाइना से. 65% एयरक्राफ्ट कहाँ से? चाइना से आए. अभी सबमरीन्स आने वाली हैं, लेटेस्ट सबमरीन्स देंगे, 8 सबमरीन्स जो नेक्स्ट 8-9 साल के अंदर उनके पास पहुंच जाएंगी. जॉइंट एक्सरसाइजेस कर रहे हैं. एंड पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ऑफ पाकिस्तान इज द बिगेस्ट वरी फॉर चाइना, क्योंकि वो आपको पता है सिंध में क्या हो रहा है, बलूचिस्तान में क्या हो रहा है, आपको पता है कि बाल्टिस्तान में क्या हो रहा है, आपको पता है कि अफगानिस्तान बॉर्डर पे, वजीरिस्तान में, सब जगह बहुत बहुत प्रॉब्लम है. आज मैं अभी आने से पहले इनके ऑफिस में बैठा देख रहा था टीवी पे, 350 रुपये किलो का टमाटर. माय गॉड, आप सोच रहे हैं कि पाकिस्तान में क्या होने वाला है? नो, आई एम नॉट अगेंस्ट पाकिस्तान, बट आई मस्ट थिंक वी मस्ट फेस रियलिटीज. एविएशन में बहुत ज़्यादा काम हुआ है. मैं सारी स्लाइड में जो लिखा है वो पढ़ने नहीं वाला, मगर मैं बताना चाह रहा हूँ कि सारे एविएशन के जो प्रोजेक्ट्स हैं चाइना ने जो पाकिस्तान को हेल्प की है वो बहुत सक्सेसफुल हैं. क्योंकि मैं एयरफोर्स का हूँ और मेरा सब्जेक्ट आज का एरोस्पेस है, तो ये बताना ज़रूरी है कि ये जो जहाज YF-17 जो उन्होंने थंडर नाम का फाइटर जहाज बनाया है, 100 से ज़्यादा बन चुके हैं. उन्होंने 300 जहाज बनाने हैं, पाकिस्तान एयरफोर्स ने रखने हैं, और बहुत सी कंट्रियों का एक्सपोर्ट होने शुरू हो गए हैं. सो ये उनका एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है. दूसरी बात है, बहुत तरह तरह की मॉडर्न मिसाइल्स चाइना की पाकिस्तान को मिल रही हैं, मगर चाइना की और किसी कंट्री को कोई खास सामान बेचा नहीं है, सिर्फ पाकिस्तान पर थोप रहे हैं, मगर दे रहे हैं और कुछ चीज़ें सक्सीड भी कर रहे हैं. परसों हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने ये 5 फेजेस ऑफ इंडियन फॉरेन पॉलिसी बोला था, तो मैंने कहा ये मैं एक लास्ट स्लाइड अपने फर्स्ट पार्ट पे आपको बताऊं. आई थिंक ही समराइज्ड इट ब्यूटिफुली इन अ फोरम जस्ट 2 डेज बैक. आवर करंट यू नो फॉरेन मिनिस्टर, 47-62 में नॉन अलाइनमेंट, 62-70 रियलिज्म एंड डिस्कवरी, 71-91 रीजनल असर्शन, क्योंकि हमने पाकिस्तान बांग्लादेश बना दिया, वो सब कुछ किया हमने. क्वेस्ट फॉर स्ट्रेटजिक इटोनॉमी 91-99, क्योंकि रशिया सोवियत यूनियन टूट गया था, हम इधर उधर जा रहे थे और हम चाहते थे कि हम इंडिपेंडेंट हो जाएं कुछ. 2000-2030 बैलेंसिंग पावर बिटवीन द टू साइड्स, एंड अभी एनर्जेटिक डिप्लोमेसी जब से प्राइम मिनिस्टर मोदी हैज कम. ओके, चिल इन बिटवीन, यू नो I am not very good at narrating jokes, but I thought one odd slide I have to tell you. These are the realities. ये सिर्फ charging का problem आपको नहीं होता, हम fighter pilots को भी जब flying करनी होती है तो charging की problem होती है, तो हम air to air refueling करते हैं. Balakot strike. वो आपको पता है कि अभिनंदन ने mustache कटवा ली है? नहीं. So this is that famous mustache of Abhinandan. बट अभिनंदन ने मुस्टैश अपनी कटवा ली है, और दैट इज़ अ लिटिल अनफॉर्चुनेट फॉर ऑल ऑफ अस. बट देन आई थिंक मेरे को तो शुरू से ही लगता था ऐसी मुस्टैश लेके इंडियन एयरफोर्स में ये कैसे घूम रहा है. तो चलिए, हम सब जानते हैं कि क्या क्या टेररिज्म हो रही है, कितने लोग हमारे मर रहे थे टेररिस्ट अटैक्स में. ये सब फैक्ट्स एंड फिगर्स आर इन पब्लिक डोमेन. और मैंने कहा एक स्लाइड दिखाता हूँ कि फाइनली 14 फरवरी को 40 CRPF लोगों का शहीद होना एक हद क्रॉस हो चुकी थी, एक हद क्रॉस हो चुकी थी. उसके पहले उरी के बाद एक हमने सर्जिकल स्ट्राइक की थी, और हम सब ने वो मूवी उरी देखी है. व्हाट अ लवली पिक्चर इट वाज. मैं तो देख के आई वाज वेरी वेरी एक्साइटेड जब मैंने वो मूवी देखी उरी, और मैं वेट कर रहा हूँ जब बालाकोट के ऊपर भी एक दिन एक बनेगी. Oh, where is the josh? Yes, fantastic. Yes. तो PM मोदी ने अगले दिन क्या बोला? बोला हम इसको छोड़ेंगे नहीं,
हम चुनेंगे, हम अपना टाइम चुनेंगे, हम कैसे करेंगे, हम इसका बदला लेंगे. दैट इज द जिस्ट ऑफ द स्टेटमेंट दैट ही मेड. आई वॉज वेरी प्राउड एज एन इंडियन. उन्होंने ये स्टेटमेंट दी. बहुत देर से हम फौजी लोग वेट कर रहे थे कि ऐसा फ्री हैंड कोई पॉलिटिशियन हमको दे, क्योंकि बहुत देर, आपको मैं बताता हूं, बड़ी देर से फ्री हैंड दिया नहीं किसी ने. 1948 में अगर कश्मीर में हम कंटिन्यू करते, श्रीनगर के पास आ गए थे वो, हमने उनको मुजफ्फराबाद के बहुत नज़दीक पहुंचा दिया. थोड़ी देर और 6 महीने हम यूनाइटेड नेशन नहीं जाते तो मुजफ्फराबाद इंडिया में होता, हम बालाकोट की सरहद तक पहुंचने वाले होते. तो ये बड़ी दुख की बात है. पहली बार 1971 में हमारे को पॉलिटिकल विल दिखाया हमारे देश ने, हमने बांग्लादेश बना दिया. सियाचिन में हम पहले पहुंचे, पॉलिटिकल विल दिखाई. 1999 में वो घुस आए, हम उनको निकाला, मगर हाथ हमारे बंधे हुए थे. कारगिल में रिस्ट्रिक्शन थी कि हम बॉर्डर क्रॉस नहीं कर सकते. 2008 के बाद, मुंबई अटैक्स के बाद, एयरफोर्स के चीफ ने कहा हम सर्जिकल स्ट्राइक करेंगे, पर देश में पॉलिटिकल विल नहीं बन पाई. 2016 में हुआ उरी, हम स्ट्राइक किए और बालाकोट हुआ. ये थोड़ा स्लाइड मेरा ख्याल जब मैंने ट्रांसफर किया तो हिल गया, वो डजंट मैटर. कैन नॉट बी सीन एज अ वीक नेशन. मैं बता रहा हूं, कोई भी देश, मेरे इजरायली दोस्त हैं, जब हमारी कारगिल की लड़ाई हो रही थी तो तब कह रहे थे, इतना बड़ा देश है तुम्हारा, इतनी पावर है आपके पास, इतनी बड़ी एयरफोर्स आर्मी नेवी है, दुनिया के चौथे नंबर की आर्म फोर्सेज हैं, अरे आप पाकिस्तान के ऊपर अभी डर डर के लड़ रहे हो. ये जरूरी है कि कैसे हमने टाइम किया. प्राइम मिनिस्टर ने तो कह दिया था 15 तारीख को फ्रीडम टू आर्म फोर्सेस, मगर बहुत प्लानिंग. उसी दिन से डिसाइड हुआ, एक मीटिंग हुई जहां पे एनएसए ने चेयर किया, तीनों चीफ बैठे और ये डिसाइड हुआ कि इंडियन एयरफोर्स करेगी स्ट्राइक. ये 15 को डिसाइड हो गया था, मगर वेट हो रही थी इंडियन एयरफोर्स. और मेरे को सारा कुछ मालूम है क्यों क्यों क्या क्या हो रहा था उन दिनों में, क्यों वेट की जा रही थी. सारा देश 25 को वॉर मेमोरियल, नेशनल वॉर मेमोरियल की इनॉग्रेशन के, फुल सिक्योरिटी सिस्टम, प्राइम मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर, एनएसए, 3 चीफ्स, सारी मिलिट्री हायरार्की यहाँ पर थी. किसी ने सोचा नहीं था कि उस रात को ही स्ट्राइक होने वाली है. मगर पाकिस्तान वाले 15 फरवरी से ही तैयार थे, उनको पता था ये कुछ करेगा, ये मोदी ऐसे छोड़ेगा नहीं. मैं इसलिए बता रहा हूँ कि हमारे को इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन थी कि पाकिस्तान बहुत तैयारी में है, उनको बहुत डर था इस बात. मगर टाइमिंग, ब्यूटीफुल टाइमिंग. जिन लोगों ने कभी मैप नहीं देखा, बालाकोट किधर है देखो, पाकिस्तान में है, पीओके में नहीं है, पीओके आगे है. कुछ आइडिया, 23 किलोमीटर फ्रॉम मुजफ्फराबाद. कश्मीर एरिया में, ये नॉर्दर्न इंडिया में हमारी एयरफील्ड्स और उनकी एयरफील्ड्स, और वो बालाकोट किधर है, वो लाल डॉट है, हरे रंग की उनकी एयरफील्ड्स हैं जहाँ से फाइटर जहाज उड़ सकते हैं, और ये सैफरन येलो कलर की इंडियन एयरफील्ड्स हैं. दे आर मच मच स्ट्रॉन्गर, मोर पावरफुल देन देम. फाइनल पैकेज, हम सब जानते हैं कि मिराज 2000, सेम जहाज जो मैंने कमांड किया था स्क्वाड्रन, उनके जहाजों ने ये स्ट्राइक किया, मगर 12 मिराज 2000 जहाज, Su-30 जहाज जो बरेली से टेक ऑफ किए और बठिंडा से टेक ऑफ किए, एवैक्स जहाज, एयर टू एयर रिफ्यूलर जो आगरा से टेक ऑफ किए, जगह जगह से जहाज. मैं ये भी बता दूं कि इंडियन एयरफोर्स उस रात को फुल फ्लेज वॉर के लिए रेडी थी, क्योंकि कुछ पता नहीं इसके बाद क्या होगा. तो ये एक बहुत बड़ा पैकेज, 2:15 पे टेक ऑफ, टारगेट पे जाना था 3:27 के ऊपर हिट करना था. ये टाइम क्यों चुना गया, 3:27?
सबसे गहरी नींद इंसान को तब आती है जब अर्ली मॉर्निंग 3 से लेकर 5 बजे तक सबसे गहरी नींद आती है। जो संतरी भी बैठे होते हैं या रेडार पे कंट्रोलर भी बैठे होते हैं उनको उस टाइम नींद आ रही होती है। जितना मर्जी आप सिर को हिलाते रहो आपको ड्यूटी वाले को भी गार्ड को भी नींद आती है उस टाइम। तो इसलिए ये टाइम चुना, इसको बोलते हैं ग्रेवयार्ड शिफ्ट टाइम। ग्रेवयार्ड शिफ्ट टाइम इज द टर्म विच इज यूज फॉर दिस टाइमिंग। मिराज 2000 क्यों चुना गया? इतने जहाज थे, Su-30 थे, लार्ज नंबर थे, क्योंकि मिराज 2000 स्पेशलाइज करता है स्ट्राइक के लिए। उसके पास प्रिसिशन वेपन्स हैं, उसके पास एयर डिफेंस कैपेबिलिटी है, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के सिस्टम्स हैं, उसकी हाई सर्विसबिलिटी है, उसकी वेपन ट्रेनिंग ऐसे हुई है। सारे पॉइंट ऑफ व्यू से ये मिराज 2000 को चुना गया। आप याद करेंगे कि कारगिल में भी मिराज 2000 ने ही सारा मेजर काम किया था लेजर बॉम्ब गिनाने के बाद। 1035 किलोमीटर दूरी है ग्वालियर से जहां रात को टेक ऑफ किए थे, लो लेवल आए थे ताकि पाकिस्तान के रेडार्स को जहाज नजर ना आए। लो लेवल गए थे और जगह जगह से टेक ऑफ करके सब जहाज लो लेवल पे जा रहे थे। फिर जाके इन्होंने स्ट्राइक किया और टारगेट क्या था? जाबा टॉप। जाबा टॉप कहां है? एक हिल के ऊपर है जो बालाकोट से 20 किलोमीटर दूर पे है। और जाबा टॉप में क्या था? जैश ए मोहम्मद का एक ट्रेनिंग कैंप था जिसमें 300 लोगों की ट्रेनिंग हो रही थी। और ये इनपुट कहां से आई थी? एनएसए को इंटेलिजेंस सोर्सेस से पता लगा था कि उनकी ट्रेनिंग चल रही है। और देश ने, हमने डिसाइड किया था हमने पाकिस्तान को अटैक नहीं करना, उनकी आर्मी को अटैक नहीं करना, हमने सिर्फ अटैक करना है तो टेररिज्म को अटैक करना है। एंड इट वॉज डिसाइडेड एट द हाईएस्ट लेवल कि जैश ए मोहम्मद, क्योंकि उन्होंने क्लेम किया था हमारा पुलवामा में अटैक, इसलिए जैश ए मोहम्मद के ही कैंप को हम अटैक करेंगे, उनके ट्रेनीज को अटैक करेंगे। इट विल बी अ सिग्नल एंड दैट इज हाउ। एंड इस तरफ से स्ट्राइक गई थी और ये ऐसा मैप है नॉर्थ उस तरफ है टॉप पे। एक्चुअल टारगेट जो थे वो मैंने मार्क करके दिए कि कौन कौन सी बिल्डिंग जहाँ मेन ट्रेनीज रह रहे थे, जो उनका चीफ इंस्ट्रक्टर जहाँ रहता था, वो ऐसे टारगेट्स थे। ज़्यादा डिटेल में आपको वरी करने की ज़रूरत नहीं है, मैं मोटा मोटा बता रहा हूँ कि ऐसे ऐसे टारगेट्स एक एक पायलट को असाइन किए गए थे। वेपन क्या यूज़ किया था? स्पाइस 2000। ये वेपन है 60 किलोमीटर की दूरी से आप रिलीज कर सकती हो, मगर हमेशा हवा जो है हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच में जो विंड्स हैं वो पाकिस्तान की तरफ से आती हैं, वेस्टर्नली विंड्स होती हैं, सर्दियों में हम सब जानते हैं, तो विंड्स उस तरफ से आती हैं। तो 60 किलोमीटर नहीं, आपको थोड़ा और आगे जाना पड़ता है क्योंकि जहाज जो बॉम्ब हो रहा जा रहा होता है उसको परली तरफ से विंड आके स्ट्राइक करती है, तो इसलिए और डीप जाने की ज़रूरत पड़ती है। नहीं तो ये 60 किलोमीटर होता तो हम शायद इंडिया के बिल्कुल बॉर्डर क्रॉसिंग, तो इनको ज़्यादा 20-25 किलोमीटर अंदर जाना पड़ा जहाज को। और ये बॉम्ब GPS गाइडेड है, टारगेट की एक्यूरेसी इसकी 3 मीटर है और इसकी कॉस्ट $3 लाख है। $3 लाख एक बॉम्ब की कॉस्ट है, पर ये बताऊँ घबराइए नहीं, बहुत और वेपन्स हैं जिनकी $1 मिलियन भी कॉस्ट है और ऐसे भी वेपन हैं जिनकी $3-4 मिलियन भी कॉस्ट है। तो इसलिए $3 लाख इज ओके। ऊपर से जाता है, टाइम डिले फ्यूज है, बिल्डिंग के अंदर घुसेगा फिर फटेगा और उसकी सारी हवा को सक कर देगा और जो लोग हैं उनको सांस आना बंद हो जाएगा, जो भी होगा। जैसे हमारे चीफ ने कहा, हमको नहीं मतलब कितने लोग मरे, ये तो दूसरे लोग गिनेंगे। ठीक है, होल्स नजर आ रहे हैं आपको भी। इंडियन मीडिया वाले डाउट क्रिएट करते रहे पब्लिक में, मगर आप वो होल्स नजर आ रहे हैं। ये फोटो हमारी नहीं है, रॉयटर्स वालों की, रॉयटर्स वालों की फोटो है। 2018 की और 19 की फोटो उन्होंने डाल दी थी, तो यू कैन सी द डिफरेंस। चलो ये सब हमारे लिए इम्पॉर्टेंट नहीं है, मगर हमको NTRO ने बोला कि 300 मोबाइल चालू थे वो बंद हो गए। तो अब ये एयरफोर्स ने नहीं बोला, NTRO ने बोला, डिफरेंट टेक्निकल ऑर्गेनाइजेशन है। NTRO एक देश की स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन जो काबिल के बाद में बनाई गई, जो ट्विटर पे, आप में से कुछ लोग तो मैं जानता हूँ ट्विटर पे हैं। सवेरे 3:40 में इमीडिएटली फर्स्ट ट्वीट किसकी आती है? DGISPR की, मेजर जनरल गफूर पाकिस्तान। वो कहते हैं कुछ हुआ है, क्या हुआ है अभी नहीं बता सकते,
ये उनकी ट्वीट आई, पहली ट्वीट उन्होंने 5 बजे की, क्योंकि हम भी ट्विटर पे रात भर देख रहे थे, उन्होंने 5 बजे पहली ट्वीट की, उन्होंने ये डाली 5-6 बजे जब भी उन्होंने ये फोटो डाली, ये बताने के लिए पाकिस्तान पब्लिक को कुछ नहीं हुआ। देखिए पाकिस्तान की एयरफोर्स को 15 तारीख से मालूम था, मगर उनका रिएक्शन, जैसे एबटाबाद में जब ओसामा बिन लादेन के लिए रेड हुआ था, उनका रिएक्शन थोड़ा स्लो था। इंडिया के जहाज जब वापस आ चुके थे, हमारे रेडार्स ने तब देखा कि उनके F-16 टेक ऑफ कर रहे थे। तो ठीक है, ऐसे हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वी हैव नथिंग अगेंस्ट पाकिस्तान एयरफोर्स, वो तो हमारे जैसे फौजी हैं, वो अपना काम कर रहे हैं। तो एक चीज बड़ी क्लियर हो गई कि एक नई डायमेंशंस डायनेमिक आ गई, और वो है कि इंडिया विल यूज एयर पावर इन पीस टाइम टू पनिश। दिस वॉज समथिंग विच वॉज नॉट देयर बिफोर, और आज तक पाकिस्तान आर्मी ये इंप्रेशन में थी कि इंडिया वाले बस इतना ही करेंगे, ज़्यादा नहीं करें, मगर वो इतना से ज़्यादा करेंगे अब उनको पता लग गया। दैट इज वॉट आई एम ट्राइंग टू से, दे विल हैव टू री थिंक देयर स्ट्रैटेजी आफ्टर वॉट हैज हैपेंड इन बालाकोट। ये मैं बताना चाह रहा हूं हमारे इंटेलेक्चुअल्स, कुछ लोग जो सारा टाइम हम रोज ट्विटर टीवी सब जगह देखते हैं, वो देश के अंदर फॉल्स फॉल्स फॉल्स। मैं समझता हूं ऑपोजिशन पार्टीज को, गवर्नमेंट को ऊपर प्रेशर डालना चाहिए, कुछ मीडिया को भी डालना चाहिए, पर इतना ज्यादा मत करो। पाकिस्तान वाले भी करते हैं, हम उनको भी देखते हैं वो क्या करते हैं। इतना ज्यादा मत करो कि मतलब आप किसी कीमत पे नहीं बिलीव करोगे इंडिया को। अरे इंडियन एयर चीफ को तो बिलीव कर लो भैया, किसी को तो बिलीव करो, अगर उसको भी नहीं बिलीव करोगे तो बहुत दुख की बात है। उसके बाद क्या हुआ, इंडियन एयरफोर्स ने एक दिन के लिए ही फ्लाइट्स रोकी, सिर्फ एक दिन के लिए, वो भी लिमिटेड रिस्ट्रिक्शंस, वो भी पंजाब कश्मीर सेक्टर में, मगर पाकिस्तान ने 2 महीने के लिए सारी फ्लाइट्स, इतना डर गए कि उन्होंने 2 महीने के लिए सारी। फिर आई 27 तारीख, जहां पे ये अभिनंदन वाला लड़ाई हुआ। हम मैं बताना चाह रहा हूं कि सब स्टेज पे हमारे रेडार्स एवैक्स फुल पिक्चर हमारे पास थी क्या हो रहा है, और फिर ये हुआ कबड्डी कबड्डी कबड्डी। ये हुआ फिर अगले दिन 27 को 24 जहाज पाकिस्तान के, 8 जहाज हमारे। ये जो सेंटर में एरिया है, ओके, हियर किल जोन, इसको हम बोलते हैं किल जोन, जहां असली लड़ाई हुई। उन्होंने 5-6 बम गिराए, एक भी बम टारगेट पे नहीं गया, पार्ट वन। एक भी उनका जहाज इंडिया में नहीं आया, पार्ट टू। तीसरा जो लड़ाई हुई, एक MiG-21 हमारा गया, एक F-16 उनका गया। वो कह रहे हैं कि अब बाद में, पहले तो उन्होंने मान लिया अभी 2 जहाज गिर गए हैं, ये हो गया, ट्विटर पे बोल दिया, लोगों ने वीडियोस डाल दिए, मगर अब वो कह रहे हैं नहीं, आपका एक Su-30 गया, एक MiG-21 गया, हमारा कुछ नहीं गया। हम कह रहे हैं एक F-16 आपका गया, ओके। ये लड़ाई चलती रहेगी, कोई ना कोई एक ना एक दिन किताब लिखेगा, शायद अभिनंदन भी लिखेगा, तो उसकी हकीकत और हमको पता लगेगी। मैं ज़्यादा इसमें डिटेल में नहीं जाना चाहता, मैं ये बताना चाहता था कैसे एयर वॉर में क्या क्या होता है। और फिर हम, वी आर सो प्राउड ऑफ अभिनंदन, वाई आर वी प्राउड ऑफ अभिनंदन, सी हिज ट्रेनिंग एंड हिज अपराइटनेस, वी ऑल सॉ ऑन टेलीविजन, वी सॉ हाउ ही रिस्पॉन्डेड टू द क्वेश्चंस दैट वर आस्क्ड टू हिम, एंड हाउ एज पर जिनेवा कन्वेंशन उन्होंने सिर्फ वही जवाब दिए जो उनको जवाब देने थे। No, I'll tell you, that day I was on television for 8 hours. Channels wale TV camera badal rahe the, main khada tha. Aur main har minute, mere ko itna garv ho raha tha, itna proud tha main as having been a fighter pilot of Indian Air Force, ki ek banda hai jo Pakistan mein, aisi country mein jahan pe bande ko khatam kar dete hain, lynch karte hain, blade se kaat dete hain, humko pata hai bahut cases ho chuke hain, magar kaise wo study
फिर इंडिया इंडियन इंडियन मीडिया सबूत पे सबूत मांगने शुरू हुआ, हम सबूत से सबूत निकालते गए, एयरफोर्स ने एक ब्रीफिंग दिया, चीफ आके उन्होंने भी ब्रीफिंग दिया, और पाकिस्तान ने ये मिसाइलें हमारी डाल के दिखा दी कि ये देखो मिसाइल है, इसमें भी हमने प्रूव कर दिया कि सबसे लेफ्ट वाली मिसाइल है जो अभिनंदन ने चलाई थी, उसका बॉम्ब वाला पोर्शन सारा फटा हुआ है, जो सेंटर वाला पोर्शन है जो सबसे राइट में मिसाइल है। तो कुछ चीज़ें हम ट्विटर पे जो बैठे थे, हमने लड़ाई कर करके ट्विटर पे और लड़ाई की और उनसे हम ट्विटर पे जीतने की कोशिश की। बहुत से लोग थे जो इस एक्सरसाइज में इन्वॉल्व थे। एक बार टारगेट डिसाइड हुआ, टारगेट की डिटेल्स लेना, उसकी यू नो फिजिकल पोजीशन, जीपीएस लोकेशन, एक्यूरेट पिक्चर, प्रैक्टिसिंग बॉम्ब्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत 6000 लोग इन्वॉल्व थे इस एक्सरसाइज में। 12 जहाज को वेपन्स लगाना, जिसके अंदर सिर्फ बॉम्ब्स नहीं है, मिसाइलें वगैरह गन्स लोड करना, 12 घंटे का काम है, 12 घंटे। 6000 लोग थे। इंडिया में लोग कहते हैं कि इंडिया में कुछ भी करो इंटेलिजेंस 1 मिनट में पाकिस्तान पहुंच जाती, किसी को नहीं पता लगा। 6000 लोग जिसमें जवान लोअर लेवल के लोग इन्वॉल्व थे उस एक्सरसाइज के अंदर, और किसी को पता नहीं लगा। आई थिंक आई एम वेरी प्राउड ऑफ दिस कि एक एक सब ने अपनी वाइफ को बताया, सबको जाके फॉरवर्ड बेसिस में मूव करना था। ये जहाज ग्वालियर से टेक ऑफ किए थे, लैंड अम्बाला में किए, बाद जो लोगों ने लोड किए थे उनको बाद में अम्बाला जाके एक्स्ट्रा वेपन्स के साथ, अगर वो लड़ाई शुरू हो जाएगी तो अम्बाला में जाके वेपन्स लोड करके फिर स्ट्राइक के लिए जाना। इतने लोग इन्वॉल्व थे, सारे रेडार कंट्रोलर सब को पता था कुछ हो रहा है, और किसी को पता नहीं लगा। अगेन आई फेल्ट प्राउड कि इंडिया इतना वो नहीं है कि सब चीज़ लीक हो जाती है, कुछ नहीं लीक होता। अगर देश के लोग क्लियर हैं तो कुछ लीक नहीं होगा। सॉरी, मोदी जी ने कहा रफाल होता तो कुछ और होता, तो इसलिए मैंने ये स्लाइड खास बनाई है कि जो मिराज 2000, Su-30, F-16 रफाल के बीच में क्या फ़र्क है। जो स्पीड है ना, सभी की जहाज़ों की स्पीड अब फिक्स हो चुकी है, इतना मैक 2 के नज़दीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता थोड़ा ऊपर नीचे, मगर वेपन्स देखो, हार्ड पॉइंट्स रफाल में सबसे ज़्यादा हैं 14, मैक्स लोड रफाल में 9500 सबसे ज़्यादा है। थोड़ा स्लाइड शिफ्ट हो गई है, कोई बात नहीं। मिसाइल रेंज, मिसाइल सबसे लॉन्गेस्ट रेंज की मिसाइल रफाल की है, सबसे अच्छा रेडा रफाल का। बट सिर्फ 36 नहीं, हमको बहुत और ज़्यादा चाहिए। हम तो कह के थक गए ट्विटर पे, मगर कोई सुन नहीं रहा है, उसके लिए मैं बाद में बात करूँगा। ऑलवेज ट्राई टू कीप द नंबर ऑफ टेक ऑफ सेम एज लैंडिंग, ये अभिनंदन के लिए खास है, मेरे लिए भी। मैं एज आई सेड एज एन एयर मार्शल आई हैड टू इजेक्ट फ्रॉम फाइटर एयरक्राफ्ट बिकॉज द इंजन ब्लू अप इन द एयर। करंट स्टेट ऑफ इंडियन एयरफोर्स इज माई लास्ट पार्ट, वी आर ओके ऑन टाइम, एंड आई विल जस्ट रन थ्रू दिस पार्ट बिकॉज आई नीड मोर टाइम फॉर द क्वेश्चन एंड आंसर देयर आफ्टर। मोटा मोटा आप देख रहे हो, इम्पॉर्टेंट जहाज जो है हमारे पास, मैंने उसको फ्लैग कर दिया है। आप सबको भी कुछ कुछ आइडिया है, जिसको भी एयरफोर्स में इंटरेस्ट है उसको आइडिया है। सबसे बड़ी मुश्किल बात है, अभी बाहर कोई टीवी चैनल वाले मेरे को इंटरव्यू कर रहे थे, वो लास्ट वाला, हमारे को ऑथराइज्ड है एयरफोर्स को 42 स्क्वाड्रंस, पर आज के दिन में सिर्फ 30 स्क्वाड्रंस बच गई है। क्यों? क्योंकि हमारा ब्यूरोक्रेटिक प्रोक्योरमेंट साइकिल, ब्यूरोक्रेसी सिर्फ ब्यूरोक्रेट्स की नहीं होती, फौज में भी ब्यूरोक्रेसी होती है, पॉलिटिशियन में भी ब्यूरोक्रेसी है। हम 30 स्क्वाड्रंस पे आए। रफाल को खरीदने के लिए प्रोसेस 2001 में शुरू हुआ, 2019 में पहला जहाज हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने वहां जाके रिसीव किया, अगले साल स्क्वाड्रन बनेगी पहली स्क्वाड, 2022 में 36 जहाज आएंगे खत्म। वेरी अनफॉर्चुनेट कि इतना लंबा प्रोसेस है, फाइटर स्क्वाड कम होती जा रही है, 30 स्क्वाड है और 30 से भी कम हो सकती है, हमको डर है। तो इसलिए ये एक सबसे बड़ी बात है, करंट स्टेट ऑफ इंडियन एयरफोर्स। अब थोड़ा थोड़ा देखते हैं कि एयरफोर्स का चाइना और पाकिस्तान के साथ हमारा क्या हिसाब किताब है। देखिए, चाइना के पास बहुत पैसा है, एक्स्ट्रा पैसा है, स्पेयर पैसा है, एक्सपोर्ट्स ही एक्सपोर्ट्स हैं, इंपोर्ट्स बहुत कम है। विद द रिजल्ट उन्होंने R&D के अंदर बहुत पैसा दिया। उनका R&D जो बजट है हमारे डिफेंस बजट के, R&D का बजट ही डिफेंस बजट से ज़्यादा ही कम है हमारे डिफेंस बजट से। आप समझ सकते हो कितना ज़्यादा उनका R&D बजट। दो स्टेल्थ प्रोग्राम, अमेरिका के बाद पहली देश है जिसके पास दो स्टेल्थ फाइटर प्रोग्राम है, लार्ज सरफेस टू सरफेस मिसाइल्स,
हर डिपार्टमेंट के वर्ल्ड के अंदर सेकेंड हाईएस्ट नंबर ऑफ यूएवी मेकर, सबसे बड़ा स्मॉल यूएवीज हॉबीस्ट वाली जो यूएवीज हैं वर्ल्ड का नंबर वन है चाइना, हर चीज में चाइना। सिर्फ पैसा नहीं, पॉलिटिकल इंटेंट, सेंट्रल कंट्रोल, कम्युनिस्ट पार्टी, जी जिनपिंग इज द ऑल पावरफुल प्रेसिडेंट फॉर लाइफ उसने डिक्लेयर कर दिया अपने आप को। इतनी पावर है उस बंदे के अंदर, और उसने हमारे को, इसलिए हम डिफेंसिव पे हैं कि हमको स्पीड पकड़नी है अपने आप को उनके साथ मैच करने के लिए। ये हमारी एयरफील्ड्स, ये उनकी एयरफील्ड्स, हमारी एयरफील्ड सब प्लेन्स के अंदर हैं, बारिंग ले लद्दाख में जो हैं, बाकी सारी प्लेन्स में, उनकी सारी हाई ऑल्टीट्यूड्स में। पर काफ़ी एयरफील्ड्स उनकी इस तरफ भी हैं, म्यांमार के उसकी तरफ, और उधर से भी आएंगे। उनको डिसएडवांटेज है हाई ऑल्टीट्यूड एयरफील्ड का, हमारे को एडवांटेज है क्योंकि हाई ऑल्टीट्यूड से टेक ऑफ करोगे तो आपको या फ्यूल कम करना पड़ेगा या बॉम्ब कम करने पड़ेंगे। मगर आप एयर टू एयर रिफ्यूलर आ गए, वो बॉम्ब कर तो पूरा रखेंगे, फ्यूल कम करेंगे, टेक ऑफ करके रिफ्यूल करके फिर आएंगे। और फिर म्यांमार के जो इस तरफ एयरफील्ड हैं वो लो लेवल पे हैं, और उनको म्यांमार से परमिशन थोड़ी चाहिए, वो तो आ जाएंगे, क्रॉस करेंगे म्यांमार को, म्यांमार क्या कर लेगा उनका, वो क्रॉस करके आगे हमारे पे बॉम्ब फेंकेंगे। तो मतलब है कि एयरफील्ड का हमारे पे एडवांटेज है, मगर एडवांटेज इतना ज़्यादा नहीं है, वो किसी फॉर्म में न्यूट्रलाइज कर देंगे। तीन चार और नई एयरफील्ड्स बन रही हैं, एक दो तीन साल में वो रेडी हो जाएंगी। चाइना ने रियलाइज कर लिया है, इंडिया ने भी रियलाइज किया, मगर इंडिया कुछ कर नहीं रहा उसके लिए, कि एरोस्पेस पावर जिसके पास है वही प्लैनेट पे कंट्रोल है। ये अमेरिकन्स ने पहले किया था, अब चाइना ने रियलाइज किया, जिसके पास एयर और स्पेस का कंट्रोल है, सारे प्लैनेट का कंट्रोल उसके हाथ में है। ये इंडिया को रियलाइज करने की बहुत ज़रूरत है। और उसके बाद उन्होंने कंसंट्रेट किया सारी उनकी इन्वेस्टमेंट एरोस्पेस पे, इवन नेवल इन्वेस्टमेंट एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर है, बिकॉज उसके ऊपर उनके जहाज उड़ेंगे। सो व्हाट आई वांट टू टेल यू इज, वो उन्होंने इंडिया पे जब अटैक करेंगे बहुत मिसाइलें मारेंगे। क्यों मारेंगे? क्योंकि मिसाइल को से डिफेंड करना मुश्किल है, जहाज को तो हम गिरा सकते हैं, मिसाइल छोटी होती है, उससे डिफेंड करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो बहुत कुछ मैंने यहाँ लिखा है, बट जिस्ट ये है कि वो बहुत एग्रेसिवली आगे जा रहे हैं, 3.5 गुना उनका डिफेंस बजट है इंडिया के डिफेंस बजट से, दैट्स अ बिग दिस थिंग। मगर ये सब फिगर्स हैं, और बड़े चैलेंजिंग है। टेक्नोलॉजी में बहुत चीज़ें ऐसी हैं जो चाइना के पास आज तक नहीं है, इंजन टेक्नोलॉजी उनके पास नहीं है, अच्छी रेडार टेक्नोलॉजी उनके पास नहीं, उनका स्टेल्थ भी कहने को स्टेल्थ है, उसके बारे में लोग डाउट कर रहे हैं कि वो स्टेल्थ इतना अच्छा है कि नहीं है। उनकी थिंकिंग आर्मी सेंट्रिक है, उन्होंने कोई लड़ाई नहीं लड़ी है, वियतनाम में भी थोड़ी सी लड़ाई, कोरिया के बाद उन्होंने कोई लड़ाई नहीं लड़ी, हमने तो बड़ी लड़ाइयाँ लड़ ली, हमने सारे वर्ल्ड की 25 एयरफोर्सेस के साथ ट्रेनिंग करते हैं, उन्होंने किसी के साथ ट्रेनिंग, पाकिस्तान के साथ और टर्की के साथ, दो कंट्रियों के साथ वो ट्रेनिंग कर रहे हैं। तो ये मतलब देखिए कि उनके भी कुछ लिमिटेशंस हैं, और इसलिए वाइल दे आर पुलिंग अहेड वी डोंट नीड टू गेट डीमोरलाइज्ड। यस, ऑलवेज रिकग्नाइज द स्ट्रेंथ ऑफ योर एनिमी, बट डोंट गेट डीमोरलाइज्ड सीइंग कि ये तो बहुत हमारे से आगे। पाकिस्तान के पास 19 फाइटर स्क्वाड्रन्स हैं, उसमें से 180 के करीब फोर्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट हैं, एयर डिफेंस सेंट्रिक है, उनको अपने आप को बचाना है इंडिया से, उनको इंडिया पे आके अटैक नहीं करना, इंडिया पे उतना ही अटैक करेंगे जितना उनको लगेगा कि चलो कुछ तो करना पड़ेगा, नहीं तो अल्टीमेटली, तो इसलिए पाकिस्तान से हमको इतना वरी नहीं है, मगर एक ही वरी है, वो अवेंज करने के लिए कुछ ना कुछ करते जाएंगे, क्योंकि उनका देश टूट गया, हमने बांग्लादेश बना दिया, और किसी ना किसी तरह उसको कश्मीर उनको चाहिए। टू फ्रंट वॉर, ये बहुत सुनने में आ रहा है कि टू फ्रंट वॉर हो सकती है, होगी। मेरा जो असेसमेंट है, और बड़े लोगों का भी ऐसा ही असेसमेंट है, कि अगर चाइना अटैक करेगा या चाइना इंडिया की लड़ाई होगी, चाहे हम करें या वो, हम तो नहीं करेंगे, वही करेंगे अगर, तो पाकिस्तान उसमें घुसेगा। मगर पाकिस्तान इंडिया की लड़ाई होगी तो चाइना बीच में नहीं घुसेगा, चाइना उनको सपोर्ट देगा, उनको वेपन्स दे देगा, उनको फाइनेंशियल हेल्प दे देगा, कोई और। ये जिस्ट है इस स्लाइड की, भूलिए नहीं, इंडिया चाइना की ट्रेड $100 बिलियन से ज़्यादा है। इंडिया को चाइना से एक दमड़ी ग्रांट नहीं चाहिए। पाकिस्तान चाइना की ट्रेड $7-8 बिलियन से,
और पाकिस्तान को हर दुनिया से हर से पैसा चाहिए. आप बहुत डिफरेंस है. चाइना के लिए इंडिया एक मार्केट है, पाकिस्तान के लिए चाइना एक लाइबिलिटी है. सो इसलिए चाइना इंडिया की लड़ाई होने के चांस कम है, इसलिए टू फ्रंट वॉर कभी कभी प्लेन्स भी हंसा करते हैं. देखिए हम ना कई बार इंडियंस सोचते रहते हैं चाइना ये कर रहा है फलाना ये कर रहा है. मैं बताना चाहता हूँ कि इंडिया में भी बहुत कुछ हो रहा है. और ये स्लाइड ये बताना चाह रही है कि कारगिल के बाद 20 साल हुए भी कारगिल को, अभी सेलिब्रेट किया हमने 20 साल कारगिल का. और देखिए क्या क्या हमने कर दिया. नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हमने बना दिया, एयर टू एयर रिफ्यूलिंग हमारे पास पहले नहीं थी, सैटेलाइट्स पे हमारी अब रिसेट सैटेलाइट्स नहीं, पहले यूएवीज हमारे पास नहीं थी, एनटीआरओ नहीं था, डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी नहीं थी, आईटीएस हेडक्वार्टर नहीं था, अंडमान कमांड नहीं बनी थी, न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी नहीं थी, स्ट्रेटेजिक फोर्सेज कमांड नहीं थी हमारे पास. क्या क्या हमने कर दिया उसके बाद. और अभी तो मोदी जी ने चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ भी अनाउंस कर दिया. तो कारगिल रिपोर्ट में जितनी चीज़ें कही गई थी उसमें सीडीएस बच गया था, एक आध और छोटी मोटी चीज़ बच गई है, सारा कुछ हो गया है. मीन्स देश आगे बढ़ रहा है, सिर्फ वाराणसी नहीं सुंदर हो रही, देश भी आगे बढ़ रहा है. सिमिलरली एयरफोर्स, ये तो मैंने देश के बारे में बताया, अभी एयरफोर्स के बारे में बताऊं. Su-30 कब आया, कारगिल के बाद. मिराज 2000, MiG-29 अपग्रेड हुए कारगिल के बाद. एरियल रिफ्यूलर, एवैक्स, यूएवीज, सारा कुछ हमने बाद में खरीदा कारगिल के बाद. मगर दुख की बात है कि 126 रफाल चाहिए थे, मिले सिर्फ 36. और हमें उम्मीद है कि वो प्रोसेस दोबारा शुरू होने की कोशिश हो रही है ताकि हम 45 स्क्वाड्रन में पहुंच जाएं. और अभी देखिए अपाशे, चिनूक, कई कुछ आ गया, नए नए PGM, स्पाइस, क्योंकि खूब सारी स्पाइस और खरीद ली हमने, मिसाइल्स अभी इस बालाकोट के बाद, इलेक्ट्रॉनिक, बहुत कुछ एयरफोर्स में बढ़ा. और मैंने चीज़ें लिस्ट नहीं की हैं मगर बहुत कुछ बदलाव इंडिया में आया. दूसरा बात बदलाव आया कि हमने ना अपनी डॉक्ट्रिन बदल ली. आज तक हम सब कुछ पाकिस्तान, एयरफील्ड बनाएंगे पाकिस्तान के लिए, जो कुछ वेपन खरीदेंगे पाकिस्तान के लिए, अब सारा चाइना सेंट्रिक है. ईस्ट के अंदर कितनी नई एयरफील्ड बन गई हैं, अभी लास्ट मंथ में 5 सिविल एयरफील्ड्स को फिट फॉर फाइटर्स कर दिया गया. रीबिल्डिंग IF के लिए ना मैं कुछ जरूर बताना चाहता हूँ, बिकॉज दिस इज सिग्निफिकेंट इन ईच वन ऑफ यू वन डे विल हैव टू कॉन्ट्रीब्यूट. यू नो हमारा देश, वी हैव नॉट गॉट आवर एक्ट राइट. अगर हम स्पेस प्रोग्राम में इतने सक्सेसफुल हो सकते हैं, हम न्यूक्लियर प्रोग्राम में इतने सक्सेसफुल हो जाते हैं, वर्ल्ड की बेस्ट कारें इंडिया में बन सकती हैं, मोटरबाइक्स बन सकती हैं, तो बेस्ट जहाज क्यों नहीं बन सकते. That means somewhere we are going wrong, whether the DRDO, HAL, etc. And we all, the bureaucracy, the government, the politicians, we are going wrong somewhere. And that something has to be sorted out. Beg, borrow or steal. Chinese ne sare design America ke, Russia ke, chori ke, beg, borrow ke, reverse engineer ke. Mereko nahi malum kya karo. Ye aap logon ka kaam. Mereko to jahaj udana hai. Mereko to desh ko defend karna hai. To wo karna एक बहुत ज़रूरी बात है. और इसमें कमजोरी है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की. डिफेंस बजट आज के दिन में 1.4% ऑफ GDP है, बहुत कम. चाइना का हमारे से ज़्यादा है, उनकी तो GDP भी हमारे से बहुत ज़्यादा है, पाकिस्तान का तो बहुत ही ज़्यादा है, अमेरिका का GDP से डिफेंस बजट ज़्यादा है, ये बहुत कम है. मैं आपको एक स्लाइड और दिखाऊँगा अभी डिफेंस बजट के ऊपर, तो आप रियलाइज़ करोगे कि हमको इसमें थोड़ा इंक्रीज करना पड़ेगा. दूसरी बात मैं कहना चाहता हूँ कि फ्यूचर इज़ अनइनहिबिटेड. अनमैन्ड एयरक्राफ्ट का ही फ्यूचर है. अभी देखा ना सऊदी में अटैक हुआ, आप सबने देखा, क्रूज मिसाइल्स और UAVs ने जाके अटैक किया, क्या छेद बना दी, वर्ल्ड की ऑयल प्रोडक्शन कितनी कम कर दी. मैं परसों एक इसराइली बंदे को मिला, उसने कहा सर एक्चुअली 60 मिसाइलें आई थी, सिर्फ 19 लगी, बाकियों को उड़ा दिया गया. सच हो सकता है, मगर कहने का बात यह है कि अमेरिकन्स ने ये कह लिया, आर्मी ने, एयरफोर्स ने, चाइनीज ने, कि फ्यूचर इज़ अनमैन्ड. इंडिया बहुत पीछे रह गया अनमैन्ड सिस्टम में, उसमें हमको बहुत स्पीड पकड़ने की ज़रूरत है. मस्ट गेट आर एक्ट राइट. ये थोड़ी फिगर्स इधर उधर हो गई. आज के दिन में
सच जो पॉइंट्स हैं फिजिकल अवेलेबिलिटी जो इंटरनेट पे आप चीज़ें देखते हो, 1600 फाइटर जहाज चाइना के पास, 650 हमारे पास, पाकिस्तान के पास 450, उसमें जो मॉडर्न जहाज हैं वो चाइना के पास 700 हमारे पास 600, पाकिस्तान के पास 180 ऐसे है, और फिर ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर है, इतना बुरा नहीं है, वी कैन कैच अप, दैट्स द पॉइंट आई वॉन्ट टू मेक। बजटरी इन एडुकेसी के लिए मैं और डिटेल्स नहीं बोलूंगा, इतना बताना चाहता हूं कि जो बजट में हमको पैसा मिलता है, जो कैपिटल बजट है जिससे नए जहाज या नया इक्विपमेंट खरीद सकते हो, वो सारा का सारा पैसे पुरानी जो पेंडिंग पेमेंट्स हैं कैपिटल बजट की उसके अंदर चल जाता है, नई चीज़ खरीदने के लिए कुछ नहीं बचा। और ये सारी गवर्नमेंट को पता है, प्राइम मिनिस्टर से लेकर सारी ब्यूरोक्रेसी, सारे देश को पता है, सब डिफेंस एनालिस्ट को पता है, उसको वहाँ से हमको निकलना है। ये है हमारा डिफेंस बजट टू GDP कैसे ओवर द पीरियड ऑफ टाइम कैसे ये नीचे जा रहा है। ये होगा अगर ऐसे ही बजट कट्स होते हैं तो पायलट कॉकपिट में नहीं बैठेगा, बंदूक लेके नीचे लटक जाएगा। मगर घबराइए नहीं, ये देखो हमारी अग्नि मिसाइल, आने वाली अग्नि मिसाइल सारे वर्ल्ड को, आने वाली मीन्स जो अग्नि 8 है, 8000 किलोमीटर पे जाएगी। आज हम 5000 किलोमीटर तक हैं, मगर वो नीली लाइन के ऊपर हैं, आगे जा रहे हैं, तो इसलिए मतलब डेटरेंस पार्ट इज वेल कवर्ड। एंड लास्टली आई वांट टू टेल यू, बी श्योर दैट इंडियन एयरफोर्स विल ऑलवेज बी देयर एंड विल कीप टचिंग द स्काई विद ग्लोरी। मेरी दूसरी स्टेटमेंट, वी इन द आर्म फोर्सेस आर पेट्रियोटिक सेक्युलर एंड प्रोफेशनल। मैं और तीसरा वर्ड नहीं, चौथा वर्ड नहीं यूज करना चाहता आर्म फोर्सेस के लिए। इंडिया लव्स फौजीज, ये कार्टून आप सबने देखा हुआ है आरके लक्ष्मण का, वो बेचारा पत्थर के ऊपर खड़ा होके भी हाथ डाल रहा है फौजी को, और वी सल्यूट आर मार्टियर्स, शहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर वर्ष मेले, ये सब जानते हैं, और सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, जय हिंद।